रहीम अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। मैं हूं आपका दोस्त फरमान अली मोमन सनराइज़ इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल के साथ। उम्मीद करता हूं अल्लाह ताला से कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं जिस ट्रबल शूटिंग पे बात करने जा रहा हूं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और ज़्यादातर लोग इसको समझ नहीं पाते कि इस ट्रबल शूटिंग को कैसे हल किया जाए। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सारी IGBTs पड़ी हुए, ये ऑप्टो कपलर पड़े हुए हैं। ये हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने इस बोर्ड को मेरे पास लाके उन्होंने कहा कि जो जब सारा कुछ इसका ठीक है, ये ऑप्टो कपलर ये भी चेंज किया था, ये IGBT उनसे ब्लास्ट हुई है, ये भी उनसे ब्लास्ट हुए है। ये 4 IGBTs जो है ये वाले, ये बिल्कुल ख़राब है। उसका कहना यह था कि इसका जो आउटपुट वोल्टेज वो कम शो हो रहा है। तो मैंने सोचा चले अब काम तो मैं कर चुका हूँ क्योंकि जो मेरे पास मेरा दोस्त है जो मेरा कैमरामैन भी है, हमीद ख़ान, वो अवेलेबल नहीं था। तो मैंने सोचा चले आप लोगों से इसको ऐसे ही शेयर करूँ कि अगर आपके पास ऐसा कोई ट्रबल शूटिंग आ जाए जिसका आपको के पास हल ना हो। ये देखिए, फिर मैंने यहाँ पे रीसोल्डरिंग भी की है। मैन जो कंट्रोलर है, कंट्रोलर के ऊपर मैंने रीसोल्डरिंग भी की है। इसका मसला क्या था? मसला इसका ये था कि बेसिंग सारी जो यहाँ बेसिंग वोल्टेज है या बाइसिंग वोल्टेज है, सारी उसने चेक किए हुए थे। जब IGBT वो निकालता था तो यहाँ पे बाइसिंग आती थी, इन चारों पे बाइसिंग आती थी। यहाँ पे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि यहाँ पे तो सप्लाई के वोल्ट आते हैं। यहाँ पे जो आपकी कंट्रोलर है, कंट्रोलर से यहाँ 2-2 वोल्ट निकल के यहाँ पे ये 6 वोल्ट बनाते हैं ऑप्टो कपलर के थ्रू। जीनर डायोड भी चेंज किया, बहुत सारा उसने चेंज किया था। मैंने कहा चले मैं भी ट्राई करूं इसके ऊपर। अच्छा, उसका मसला ये था कि जो आउटपुट ये निकाल रहा था, आउटपुट इसकी कम थी। आउटपुट इसकी थी 126 वोल्ट, 126-130 वोल्ट इसकी आउटपुट थी। अच्छा, पहले मैंने इसके साथ क्या किया कि पहले मैंने ये 8 IGBTs में बना हुआ था, तो पहले मैंने इनके आठों IGBTs उतारी और यहाँ पे ये आप देख सकते हैं, बोर्ड को मैं उल्टा करूँ, यहाँ पे मैंने 4 IGBTs लगाए। जब मैंने यहाँ पे इसके वोल्ट चेक किए तो आउटपुट पे आ रहे थे 130 वोल्ट। 130 वोल्ट बहुत कम है। अच्छा जी, फिर मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने इसके वोल्ट चेक किए, इसकी बाइसिंग नहीं आ रही थी। इसकी वोल्ट बहुत ही ज़्यादा हाई वोल्ट यहाँ पे बन रहे थे, तकरीबन 260 के करीब यहाँ पे हाई वोल्ट बन रहे थे। यहाँ पे इसकी बाइसिंग आ रही थी, 6 वोल्ट की बाइसिंग यहाँ पे आ रही थी। यहाँ पे इसके 153 वोल्ट आ रहे थे। अब मैंने क्या किया, मैंने एक छोटा सा ट्रिक किया इसके साथ। मैंने कुछ भी इसमें तब्दील नहीं किया। ये आप देख सकते हैं, रजिस्टर 10R की रजिस्टर लगी हुई है जो यहाँ से जाके ये यहाँ पे इस 10R के रजिस्टर को आम कारीगर कुर्बानी का बकरा भी बोलते हैं। जब यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो जाती है तो ये जल जाता है, ऑप्टो कपलर शॉर्ट हो जाता है, या IGBT का कोई ब्लास्ट होने का ख़तरा हो, या 15 वोल्ट का आपका जीनर शॉर्ट हो जाए तो ये जल जाता है। अच्छा, मैंने क्या किया, मैंने ये किया कि नीचे से तो ये 10R की रजिस्टर जो है वो 10 ओम्स की रजिस्टर नीचे से लगी हुई थी। मैंने इस रजिस्टर को बाईपास किया, यहाँ से लेके थोड़ा कैमरे को थोड़ा करीब लाए हमीद, यहाँ से लेके यहाँ पे डायरेक्ट मैंने एक जंपर लगाया। जब मैंने जंपर लगाया तो यहाँ 6 वोल्ट इसकी बाइसिंग आ गई, यहाँ पे भी वोल्ट बनने शुरू हुए, यानी कम हो गए। क्योंकि इसको और इसको आपने बैलेंस रखना है। बैलेंस तभी ये रहेंगे जब यहाँ ये जो IGBT है यहाँ पे आपके 6
वोल्ट बाइसिंग के आएंगे। अगर आप नेगेटिव इस तरह से चेक करेंगे, एक आप प्रॉब मीटर का नेगेटिव पे रखेंगे और पॉजिटिव का प्रॉब अगर आप यहाँ पे रखेंगे तो इसके जो वोल्ट है वो 6 वोल्ट आएंगे। यहाँ पे 130 से लेके 150 वोल्ट तक के करीब आने चाहिए। जब ये सारा कुछ हुआ, मैंने यहाँ पे मीटर जब रखा, इसके आउटपुट बिल्कुल सही आ रहे थे। अच्छा जी, फिर मैंने इस पर इक्तिफा नहीं किया कि जो मैंने रजिस्टर को बाईपास किया था जंपर के थ्रू, मैंने दोबारा से इस पर रजिस्टर लगाया। अब मैं दिखाता हूँ, असल ट्रिक पे आने वाला हूँ मैं कि मैंने इसके साथ क्या किया। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये 2 रजिस्टर लगे हुए हैं, ये वाले रजिस्टर लगे हुए हैं। ये आपका लगा हुआ है ये आपका लगा हुआ है पॉजिटिव पे, ये रजिस्टर आपका लगा हुआ है नेगेटिव पे। उसको मैंने क्या किया, बाईपास से मैंने 10 आर की जो रजिस्टर थी उसको मैंने बाईपास से हटा दिया। दोबारा से ऊपर मैंने 10 आर का एक रजिस्टर लगा दिया। 0 ओम्स के रजिस्टर को मैंने ख़त्म किया। ये आपका हो गया नेगेटिव को मैंने यहाँ पे लगा दिया जंप करके, और पॉजिटिव को मैंने जंप करके यहाँ पे लगा दिया। ये थी वो ट्रिक जो सारा दिन बेचारा वो इस बोर्ड के ऊपर काम करता रहा, लेकिन उनसे बन नहीं पाया। चले इसकी टेस्टिंग करवाते, आपको दिखाते हैं कि अब इसकी क्या पोजीशन है। तो काम तो खैर मैं कर चुका हूँ, उसके लिए माजरत चाहता हूँ कि मैंने काम किया, लेकिन मैं बेसिकली चाहता ये हो कि आप लोगों को तरीका मालूम हो कि कैसे किसी ट्रबल शूटिंग को हमने हल करना है। तो इसकी अब हम लगाएंगे, सप्लाई लगाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लग गई जी सप्लाई, ये इसका डिस्प्ले ऑन हो चुका है। और अब हम इसकी सबसे पहले आउटपुट वोल्टेज चेक करते हैं। ये इसकी है आउटपुट वोल्टेज जी, ये बिल्कुल पूरे है। पहले जब मैंने चेक किया, जब वो लेके आया, मैंने 4 IGBTs लगाई तो इसकी जो आउटपुट वोल्टेज थी वो थी 130। अब ये बना रहा है 226 वोल्ट AC के। अच्छा जी, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम वोल्ट चेक करेंगे। ये वोल्ट हम चेक करेंगे DC के, यहाँ पे 148 वोल्ट बन रहे हैं। ठीक है जी। अब हम आते हैं इसकी लो वोल्टेज सेक्शन की तरफ। जी बिल्कुल 6.50 वोल्ट यहाँ पे भी बन रहे हैं। अब यहाँ पे चेक करेंगे 6.50, 6.54 यहाँ पे भी बन रहे हैं। अब हाई वोल्ट को हम चेक करेंगे, हाई वोल्ट, ये इसकी हाई वोल्ट सेक्शन को हम चेक करेंगे। जी 150 वोल्ट यहाँ पे भी बन रहे हैं, कभी कम कभी ज़्यादा, ये तो होता रहता है क्योंकि ये VFD है। जैसे कि मैंने पहले अपने वीडियोस में आपको मैं बता चुका हूँ कि ये VFD है, यानी वेरिएबल फ्रिक्वेंसी ड्राइव। इसकी जो फ्रिक्वेंसी है अप एंड डाउन होती रहती है। अब इसको दोबारा से चेक करते हैं, दोबारा से हम चेक करेंगे 148। जी तो दोस्तों, ये और ये दोनों वोल्टेज बिल्कुल सेम हो गए हैं। जब दोनों सेम हो जाते, बराबर हो जाते, इक्वल हो जाते, 10-15 वोल्ट की या 5-6 वोल्ट की अगर डिफरेंस हो तो उसमें कोई बात नहीं। तो यहाँ पे आपका जो आउटपुट है वो बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा। ये मैं एक दफ़ा फिर आपको दिखाता हूँ। ये 226, 225, 27 ये अप्स एंड डाउन हो रही है यहाँ पे। अब तो दोस्तों, वीडियो का मकसद ये था कि जो ट्रबल शूटिंग आई थी, कैसे मैंने उसको निकाला, कैसे उसको मैंने पॉइंट आउट किया। 10 आर की रजिस्टर देखिए, जो कम ओम्स के रजिस्टर होते हैं उस पर ज़्यादा एतबार आप नहीं कर सकते। 10 आर की रजिस्टर में भी इसका मसला था, मैंने वो भी चेंज किया। फिर जो 0 ओम्स के रजिस्टर थे वो भी मैंने चेंज किए। तो
उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आ चुकी होगी और कमेंट बॉक्स में अपने राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।